वेलकम आयुष लाइटिंग। नमस्कार भाई मैंने ये 9 वाट MCPCB आपन जदि एलईडी बल्ब बनवाई चाहते कि एलईडी बल्बर बिजनेस करने चाहते ये ध्यान रखिए जिते बड़े आप बल्ब तैयारी करेंगे हिटसिंग कंपाउंड निश्चय लगेबे निहाती जदि से बल्बर लास्टिंग 6 मास तब हिटसिंग कंपाउंड आप यूज करेंगे तो आउ 3-4 मास एक्सट्रा से बढ़ीज देखो MCPC हिटसिंग कंपाउंड लगेगा आप जो हिटसिंग कंपाउंड लगेबे एमती गोटे काठीटे देवे भल कि हिटसिंग कंपाउंड पूरा लगेबे देखो पूरा भल लगे लगे जदि हिटसिंग कंपाउंड न लगेबे तार लास्टिंग कमी जीवो